अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि मेरे सारे व्यूवर्स बफज़्ल खुदा खैरियत से होंगे और खुश व खुर्रम होंगे। आज की व्लॉग में मैं आपको खानपुर डैम दिखाने जा रहा हूँ। कुदरत के हसीन नज़ारों से भरपूर झील खानपुर डैम, जिसका नीला और साफ शफाफ पानी इसकी खूबसूरती को चार चांद लगा देता है। पानी पर दौड़ती और रेंगती रंग बिरंगी कश्तियाँ कौसे कज़ा का मंजर पेश करती हैं। खानपुर बंद एक आबी ज़ख़ीरा है जो दरियाए हरू पर खानपुर शहर के करीब तहसील खानपुर, ज़िला हरीपुर, KPK पाकिस्तान में वाक़ है। ये इस्लामाबाद से 40 किलोमीटर दूर है। खानपुर झील से रावलपिंडी और इस्लामाबाद के शहरों को पानी फराहम किया जाता है। इस पानी को जूलियाँ के मकाम पर निथार कर रावलपिंडी और इस्लामाबाद के बासियों को फराहम किया जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक रोज़ाना 40,000 सयाह इस खूबसूरत झील को देखने आते हैं। खानपुर डैम के पानी से कुर्बो जवार की सनती और ज़रई ज़मीनों को सैराब भी किया जाता है। इस झील के वस्त में एक बहुत ही खूबसूरत जजीरा है। इस जजीरे से आप झील के चारों इतराफ झील के साफ शफाफ चमकते पानी का खूबसूरत नज़ारा कर सकते हैं। इस झील का नीला और सब्ज़ पानी इंतहाई सहर अंगेज़ है। यहाँ आकर सयाह तैराकी, कश्ती रानी और क्लिफ जंपिंग के अलावा जिप लाइन से भी लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। इस डैम में 11 लाख एकड़ फीट पानी ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश है। ये एक बोट टूरिस्ट को लेकर निकली है झील का टूर कराने के लिए। व्यूअर्स, बहुत ही शानदार मंजर है, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यहाँ पर इस वक्त। लोग सेल्फीज भी बना रहे हैं। ये एक मोटर बोट पे एक 167 फुट बुलंद खानपुर झील की तामीर का आगाज़ 1968 में किया गया। इसकी तामीर 1983 में मुकम्मल हुई। खानपुर डैम की तामीरी लागत 1960 मिलियन रुपए आई, जबकि इस डैम को बनाने में 15 साल का वक्त सर्फ किया गया। सयाहों की दिलचस्पी का खासा सामान मौजूद है खानपुर झील पर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो साइकिलें हैं, ये पानी पे तैरने वाली साइकिल है, जिसे सयाह अपने पाँव से पैडल मार के चलाते हैं। बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया ये ऊँट।
स्याहों को अट्रैक्ट करने के लिए जो मकामी लोग हैं काफ़ी जद्दोजहद करते हैं। जी तो व्यूअर्स, आज के व्लॉग में बस इतना ही। मिलते हैं फिर किसी नए व्लॉग में। अगर आपको व्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। अल्लाह निगहबान।